गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। ये देखिए, रात में बारिश हुई थी, उसके बाद सुबह पूरा ज़मीन गीली है और सुबह सुबह निकाला गया है बारिश को साफ़ सफाई करने के लिए। बकरी को चारा दिया गया है, हरा चारा। देखिए अभी इस बारिश होने के बाद गीली कितना ज़मीन है और सिर्फ सफाई करने के लिए निकाला गया है। जगह का मेरे पास थोड़ा सा अभाव है, जिस कारण से ऐसा स्थिति है।